in the last lectures, we have discussed fixed point iteration method. Just a quick review that what is your fixed point iteration method? If you have any function f of x is equal to 0, you can reform this function is e into x is equal to gx. You take one initial approximation x naught, then you calculate x1 just substituting the value of x naught in g. X2 you calculate like this, and xn plus 1 is nothing. So this becomes your sequence. We have done that the order of convergence is your 1, and selecting this gx is the procedure when you can have gx will belong to your ab, or अगर आपका g dash x less than 1 रहता है, for all x belongs to your ab, that means the selection of gx is correct. अगर आपका g dash x किसी के लिए भी आपका 1 से बड़ा आ जाता है, for all x belonging to your interval this, that means the selection of gx is not correct, right? So then now we are doing one or two more examples, and we will do new method, that is your secant method. So the next example which we are going to do, the iterates xn plus 1 is equal to 2 minus 1 plus c into xn plus c xn cube will converge to alpha equal to 1 for some value of the constant for some value of the constant c. Find value of c for which convergence occurs. For what value of c, if any, convergence is quadratic. So the question is कि हमें iteration दी हुई है xn plus 1 is equal to 2 minus 1 plus cxn plus cxn cube, और ये क्या हो गया, this will become my g of xn, ठीक है, क्योंकि हमें iteration ही दी हुई है that my xn plus 1 is equal to some function of xn. So this is converging to your alpha equal to 1, right? And you have to find for some constant c, you have to find that value of c for which your convergence can occur, right? और आपकी किस वैल्यू के लिए, अगर एग्जिस्ट करती है c की, क्या आपकी कन्वर्जेंस क्वाड्रेटिक हो सकती है? So now since we have xn plus 1 is equal to the function 2 minus 1 plus c xn plus c xn cube, which implies this is my function g of xn. So I can write this function g of x, that is my 2 minus 1 plus c into x plus c x cube. Just I have replaced, because I am saying this the function of g at xn, so at x it will be 2 minus 1 plus cx plus cx cube. अब वो क्या कह रहा है कि ये कन्वर्ज कर रहा है, ठीक है, किस पॉइंट पे, दैट इट इज कन्वर्जिंग टू अल्फा एंड द वैल्यू ऑफ अल्फा इज इक्वल टू 1. अब कन्वर्जेंस कब अकर करेगी इसके लिए, व्हेन विल दिस कन्वर्जेंस अकर, व्हेन यू विल हैव जी डैश एक्स, क्योंकि आप कन्वर्ज कर रहे हो अल्फा पे, सो यू कैन टेक अ नियर बाय वैल्यू जी डैश अल्फा इट विल बी लेस देन 1. इज इट क्लियर? सो एट दिस पॉइंट इट इज लेस देन 1, सो यू कैन फाइंड इट्स डेरिवेटिव. सो इट्स डेरिवेटिव विल बी माइनस 1 प्लस सी एक्स डेरिवेटिव विल बी 1 प्लस सी एक्स क्यूब
Because I am taking for alpha, so this will be this thing. Is it clear? I have substituted x is equal to alpha and I have found the derivative of g. Is it clear? Yes or no? So when you will solve this condition, so you will get your c will lie between 0 to 1 क्योंकि अल्फा आपका क्या है 1. इज इट क्लियर? आपका मेथड कन्वर्ज कर रहा है. कन्वर्ज किसको कर रहा है? अल्फा को. अल्फा क्या है? मींस आपका अल्फा क्या है? फिक्स्ड पॉइंट है. दैट मींस योर अल्फा इज इक्वल टू योर जी ऑफ अल्फा. पर किस वैल्यू के लिए? सी की वैल्यू के लिए. ठीक है, उसके लिए आपका क्या होना चाहिए? जी डैश अल्फा दैट हैज टू बी लेस देन 1. व्हेन यू कैलकुलेट इट्स वैल्यू एंड सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ अल्फा इक्वल टू 1, यू विल गेट द रेंज ऑफ सी एज योर 0 टू 1. इसका मतलब जो आपका इटरेशन मेथड है, अगर आपकी सी की वैल्यू 0 और 1 के बीच में होगी तभी आपका ये वाला जी कन्वर्ज करेगा 1 को, अदरवाइज ये जी कन्वर्ज नहीं करेगा 1 को. इज इट क्लियर? फाइन. नेक्स्ट पार्ट इज दैट किस वैल्यू के लिए आपकी कन्वर्जेंस क्वाड्रेटिक होगी. वंस वी हैव डन द रिमार्क इन द लास्ट क्लास, क्या किया था कि कन्वर्जेंस मेरी कब 1 से बड़ी होएगी? अगर मेरा डेरिवेटिव क्या होएगा? जी डैश एक्स मेरा क्या होगा? 0. जी डबल डैश एक्स 0 होगा. अगर जी पीएथ डेरिवेटिव नॉन जीरो होगा तो ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस क्या था? पी. सो वन वी नो नाउ वी वांट दैट द कन्वर्जेंस शुड बी क्वाड्रेटिक. अगर आपकी कन्वर्जेंस क्वाड्रेटिक है, इसका मतलब जी डबल डैश एक्स आपका नॉन जीरो है एंड योर जी डैश एक्स इज योर जीरो. सो व्हेन यू विल डू एंड दिस विल बी योर -1 + c प्लस 2c एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 0. नाउ यू आर योर रूट इज कन्वर्जिंग टू अल्फा, दैट मींस आई कैन फाइंड जी डैश अल्फा एट 0, राइट? तभी वो आपका डेरिवेटिव 0 होगा क्योंकि एक्स आपका किसको कन्वर्ज कर रहा है? अल्फा को. एंड अल्फा इज योर 1, सो दिस विल बी -1 + c 2c is equal to 0. So solving this you will get the value of c is equal to half. अगर आपकी c की वैल्यू हाफ होगी तब आपका मेथड जो है कन्वर्ज जल्दी करेगा और क्वाड्रेटिकली कन्वर्ज करेगा. क्लियर? इज इट क्लियर टू ऑल? नेक्स्ट एग्जांपल दैट वन आइट्रेशन यू हैव गिवन एक्स एन प्लस 1 इज इक्वल टू 1/4 एक्स एन स्क्वायर प्लस 6/2 xn एंड द सेकेंड आइट्रेशन यू हैव गिवन एक्स एन प्लस 1 4 - 6n² एंड द क्वेश्चन इज विच आइट्रेशन इज बेटर फॉर द रूट ऑफ x³ इज इक्वल टू 4x - 6 इन द इंटरवल 3 to 4 एंड देन एस्टिमेट द नंबर ऑफ आइट्रेशंस. एस्टिमेट द नंबर ऑफ आइट्रेशंस टू अचीव एक्यूरेसी 10⁻³ स्टार्टिंग फ्रॉम x≠3. सो द क्वेश्चन इज कि आपको दो आइटरेशन दी गई है. एक्स एन प्लस 1 इज इक्वल टू दिस इज वन फंक्शन, राइट? दिस यू कैन से g1x एंड this is the second iteration that can be your g2x, right?
आपको किसके लिए कन्वर्जेंस ढूंढनी है कि आइट्रेशन, मतलब आपका फॉर्मूला क्या हो गया, एक्स क्यूब इक्वल टू 4x-6, दैट मींस आपका एफ ऑफ एक्स क्या हो गया, दैट इज योर एक्स क्यूब माइनस 4x+6, इसके लिए आपको कन्वर्जेंस ढूंढनी है। इसको आपने दो तरीकों में रिफॉर्म किया है। वन इज दिस वे दैट यू हैव टेकन एक्स ऑन वन साइड एंड यू हैव शिफ्टेड द टर्म्स ऑन द अदर साइड, दिस इज द अदर वे यू हैव टेकन एक्स देयर एंड यू हैव डिवाइड, दिस इज द अदर वे, सो यू हैव टू टेल विच आइट्रेशन इज बेटर एंड विच विल कन्वर्ज टू योर रूट। अब आइट्रेशन आप बेटर कैसे चेक कर रहे हो, नाउ दिस इज योर वन फंक्शन, दिस इज योर सेकेंड फंक्शन, सो फॉर द फर्स्ट पार्ट इफ वी चेक, जी एक्स इज माई 1/4 x² + 6/2x एंड इफ यू कैलकुलेट द डेरिवेटिव एट दिस पॉइंट, इट इज कमिंग आउट टू बी योर 1/2 x-3x², सो यू कैन नोटिस देयर दैट योर जी इज कॉन्टिन्यूस बिकॉज इट इज अ पॉलिनोमियल, सो जी इज कॉन्टिन्यूस इन द इंटरवल 3 to 4 एंड योर जी डैश एट द पॉइंट 3 इट इज 4/3 एंड जी डैश एट द पॉइंट 4 इट इज कमिंग आउट टू बी योर 61/32 विच इज ग्रेटर देन 1, दैट मीन्स दिस सिलेक्शन ऑफ जी एक्स डाइवर्जिस फॉर दिस जी, इज इट क्लियर, जो अगर आप सीक्वेंस इसमें निकालोगे xn+1, इसमें एक्स नॉट की वैल्यू स्टार्ट करोगे 3 से, तो दिस विल नॉट कन्वर्ज टू योर रूट, इज इट क्लियर, बिकॉज जी डैश एक्स आपका ग्रेटर देन 1 आ गया। सो ऑन द अदर हैंड यू कैन चेक फॉर द सेकेंड फंक्शन, दैट विल बी योर 4-6x² द डेरिवेटिव एट दिस पॉइंट जी डैश एक्स दैट विल बी योर 12/x³, यू कैन नोटिस दिस दैट योर जी डैश एक्स बिकॉज 12/x³ एंड यू हैव इंटरवल फ्रॉम 3 to 4, इट विल बी ऑलवेज लेस देन 1 व्हेन यू विल हैव फ्रॉम 3 to 4, सो दिस विल कन्वर्ज एंड यू कैन स्टार्ट विद योर अप्रोक्सीमेशन एक्स नॉट इक्वल टू 3, तो जी वन जी एक्स नॉट निकालोगे, एक्स टू निकालोगे, यू विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ दिस एंड इन दिस केस यू हैव ऑल्सो गिवन कि आप नंबर ऑफ आइट्रेशन निकालो कि आपकी कम से कम कितनी आइट्रेशन लगेंगी कि आप अपना एक्यूरेसी लेवल अचीव कर सको, सो आई वी हैव डन द रिमार्क हाउ वी कैन फाइंड द नंबर ऑफ आइट्रेशन दैट आई हैव टोल्ड यू xn-1 दैट आई हैव टोल्ड यू द फॉर्मूला दैट इज k रेस टू द पावर n 1-k, दिस इज x1-x0, हेयर योर k इज नथिंग बट यू टेक द मैक्सिमम ऑफ जी डैश एक्स व्हेन योर एक्स विल बिलोंग टू योर इंटरवल 3 to 4, राइट, सो बिकॉज यू हैव टू अचीव द एक्यूरेसी 10^-3, दैट मीन्स दिस क्वांटिटी शुड लेस देन इक्वल टू 10-3, एक्स एन आपका फिक्स्ड पॉइंट को कन्वर्ज कर रहा है, सो वी हैव दिस आइट्रेशन, सो यू कैन नोटिस हियर इफ यू टेक द मैक्सिमम आई हैव दिस इज माई 12/x³, सो योर मैक्सिमम विल अकर एट एक्स इज इक्वल टू 3 बिकॉज x³ इज इन द डिनोमिनेटर, सो दैट विल कमिंग आउट टू बी योर के एज 12/3³, दैट इज योर 4/9, सो नाउ यू कैन जस्ट सब्स्टिट्यूट द वैल्यू, एक्स नॉट आपका क्या है, दैट इज योर इनिशियल अप्रोक्सीमेशन विच इज गिवन टू यू, दैट इज x0/3, x1 विल बी योर जी एक्स नॉट, जी में आप एक्स की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे एक्स नॉट की एंड यू विल कैलकुलेट द वैल्यू, दिस विल कमिंग आउट टू बी योर 10/3, इसका मतलब किस में सब्स्टिट्यूट करोगे, द वैल्यू दैट इज योर 4-6³², सो व्हेन यू विल डू दिस
Here you will have 4 by 9 raised to the power n upon 1 minus 4 by 9. This will be your 10 by 3 minus 3, and this should be less than equal to 10 raised to the power minus 3. When you will solve this, this will be 10 by 3 minus 3, this will be 1 by 3, and this is your 5 by 3, so that can be cancelled out. And when it will go on the other side and you take the log on both the sides, it will be your n log 4 minus log 9 less than equal to log 10 raised to the power minus 3 into 5 will go here. And 3 will come here. When you will solve, you will get n should be greater than equal to 7.888. That means the number of iterations should be greater than or equal to 8. अगर आपको accuracy 10 raised to the power minus 3 चाहिए तो आपको fixed point में कम से कम 8 iterations करनी पड़ेंगी कि आपकी accuracy level achieve हो जाए. इसका मतलब जब आप perform करोगे, you have given x naught, x1 निकालोगे, x2, at least x8 तो होंगी, इससे ज्यादा हो सकती है, इससे कम नहीं होंगी. Is it clear? Fine. So this is all about fixed point iteration method. We have done all the examples. Next method which we are going to do that is the secant method. Firstly, I'll tell you graphically, we are not going to do the proof that but how it will come and the formula. I will just tell you the iteration what you will have. Secant mein, as its name indicate, secant mein aap kya keh rahe ho ki aapka koi function hai. Right, this is your function f of x. Secant kya keh rahe ho, jaise aapne bisection mein two approximations leke chale the a and b and then you calculate c and in fixed point iteration you have taken one initial approximation. In secant method, you also take two initial approximations. जब आपने two initial approximation लेनी है, you can take any side, you can take x naught on this side, and this is your x1. So what it says, here your function's value, this is your x naught, here their function's value is your x1. So what you draw basically, you draw a secant between these two lines and where it will cut your x-axis. This is your root. And since it is cutting here now, so this will become my new iterations and this is my x2. Or fir meri approximation kya ho jayegi? I will take the, pehle main kya le rahi thi x1 and x2. Now I'll take x1 and x2 as the approximation. फिर आप x2 और x3 में फिर इसमें आप secant draw करोगे, then it is cutting here, so ultimately आप दोबारा इसमें secant draw करोगे, you will ultimately go towards your root, right? So in this your iteration formula becomes that your xn plus 1 is equal to xn minus xn is it clear? So this iteration formula it will become, that means aap do initial approximation loge x naught and x1, right? Aapne initial approximation liya apne x naught aur x1, fir aap kya karoge, aap x2 calculate karoge, right? When you will calculate x2, then at the next iteration you will take x1 and x2, you will calculate x3, and on the same way in the next iteration you will take x2 and x3. Bisection में जैसे आप बार बार साइन चेंज करके देख रहे थे, a और b की वैल्यू रिप्लेस कर रहे थे, यहाँ पे आप ऐसा कुछ नहीं कर रहे, आपकी नई वाली वैल्यू आई, आप उसको कंसिडर कर रहे हो, x पहले आप वैल्यू ले रहे थे x0 एंड x1, नई वैल्यू आई x2, फिर आप क्या ले लोगे x1 एंड x2, फिर आपका x3 आया, फिर आप वैल्यू क्या ले लोगे,
x2 एंड x3 इन द सेम वे यू विल गो टुवर्ड्स योर एक्यूरेसी, और तब तक करोगे अगर आपको रिलेटिव एरर दिया गया है दैट यू हैव टू अचीव, और यू कैन स्टॉप फॉर द रिलेटिव एरर और योर एब्सोल्यूट एरर, राइट? सो दिस इज द फॉर्मूला दैट वी हैव डू. बेसिकली दिस ऑल्सो कम्स कि अगर आप इनकी लाइन ज्वाइन करोगे दो पॉइंट्स की आपने लाइन ज्वाइन करी, यू कैन फाइंड द इक्वेशन ऑफ द लाइन. ठीक है, इक्वेशन ऑफ लाइन आप निकालते हो ना, वाई माइनस वाई वन इज इक्वल टू एम टाइम्स एक्स माइनस एक्स वन. फ्रॉम दिस दैट द फॉर्मूला कम्स, इट विल इंटरसेक्ट, इट विल कट एट योर एक्स एक्सिस, दैट मीन्स यू विल हैव न्यू पॉइंट वेयर योर दिस y will become zero and you will get this formula. So before starting that, we are not doing the proof for the order of convergence in this case, but you can remember the order of convergence of secant method is 1 plus root 5 by 2, that is approximately 1.618. इसका मतलब जैसे आपने फिक्स्ड पॉइंट में कहा कि मेरा ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस